किसान साथियों, अपना फुल वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर भी मिलेगा। बाकी आपको शॉर्ट वीडियो के लिए हाजिर है जी गुरु नानक ट्रैक्टर बाजार में आपको यहाँ पर 300 घंटे चला हुआ ट्रैक्टर मिलेगा जी, 1000 घंटे चला हुआ ट्रैक्टर मिलेगा और बहुत ही शानदार प्राइस में मिलेगा। 300 घंटे जो चला हुआ आगे वो भी आपको दिखाता हूँ। बल्कि आप देखिए, ये 265 ट्रैक्टर है जी, ठीक है, बिल्कुल नया ट्रैक्टर है और बढ़िया नए ट्रैक्टर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे गुरु नानक ट्रैक्टर बाजार में। जो भी ट्रैक्टर चाहिए हो तो आप लोग इनसे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। चलिए आपको तो ये जो ट्रैक्टर है आयशर का 2023 मॉडल मात्र 300 घंटे चला हुआ है। बाकी और भी ट्रैक्टर इनके पास अवेलेबल है। जो भी आपको ट्रैक्टर चाहिए तो आप लोग इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फुल वीडियो देखिए यूट्यूब पर, ठीक है। थैंक यू सो मच।